जी अस्सलाम वालेकुम भाई, ये देख ले, ये आपका सारा सामान निकाल दिया है। इसमें आपके ये 2 होल फीडर है। ये कबूतर को, मुर्गियों को दाना डालने के लिए प्रीमियम क्वालिटी में। ये आप चेक कर ले, बेहतरीन इसकी फ़ाइन क्वालिटी है। ये केज के बाहर भैया आप इजीली लगा सकते हैं इसको। ये 8 पीस आपके 2 होल फीडर के निकाल दिए और 12 पीस भैया आपके ये ड्रिंकर है 200 ml प्रीमियम क्वालिटी आप इसकी चेक कर ले। ये 12 पीस आपके, और एक भाई आपका ये रिंग होल्डर है, ये बड़े वाला, ये रिंग लगाने के लिए। ये आपका सामान तैयार है भाई। मुल्तान से आपका पार्सल है, डिस्पैच होगा पीर महल के लिए।